हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। जैसा मैंने कहा था दूसरी वीडियो के साथ वी आर बैक। तो हमारी जो पहली वीडियो थी वो थी 5 डोमिनोज पिज़्ज़ा इन 10 मिनट्स। तो चैलेंज तो मैं हार गया था पिछली वीडियो में, पर टास्क मैंने पूरा किया था। 2 मिर्चियाँ खाई थी मैंने ऑब्वियसली। तो आज हम लोग वापस आए हैं अपनी दूसरी वीडियो के साथ। हमारी पहली वीडियो को आप लोगों का बहुत सारा प्यार मिले और ऐसे ही सपोर्ट करते रहे हमें फूड यात्रा विद अक्षत को। और आज का जो चैलेंज हम लेके आए हैं वो है 3 किलो 3 kg चिकन बिरयानी। तो आई एम गोइंग टू ईट 3 kgs इन 20 मिनट। मैं अपना टाइमर लगाऊंगा 20 मिनट का, लेकिन लेट्स सी इन हाउ मच टाइम मैं ख़त्म कर पाता हूँ उसे। तो अगर आप लोगों को हमारी वीडियोस अच्छी लग रही हैं और आप हम लोगों को पसंद कर रहे हैं तो जाकर लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। कीप सपोर्टिंग अस। तो लेट्स स्टार्ट। ओके गाइस, तो ये हमारा आज का टास्क है। ऑब्वियसली किसी को भी ये देख के उसके मुंह में पानी तो आएगा ही। तो यू कैन हैव अ लुक। ओके गाइस, तो मील रेडी कर लेते हैं। थम्स अप। ओके गाइस, तो टाइम स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट। बहुत ही हम What we do here is go back. गाइस, ये बिरयानी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। काश मैं आप लोगों को भी खिला पाता, जो कि पॉसिबल नहीं है। बहुत स्पाइसी भी है और गर्म होने की वजह से और ज़्यादा लग रही है मुझे। एंकर चिप मिल सकते हैं, एंकी
टू टू हैंकी पैंकी। ये बिरयानी की इलायची है जो कि मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। ओह, आप लोगों को भी पसंद नहीं होगी शायद। टाइम क्या हो रहा है? 8:26। आज मैं जीतूं। What we do here is go back. This is Sparta! बहुत टेस्टी था गाइस। कितने टाइम में खत्म किया मैंने? 14। ये एक्स्ट्रा है, खाया जाए या ना खाया जाए भाई? नहीं तो आज मुझे मिर्चियाँ नहीं खानी पड़ेगी। शुक्र है पिछले वीडियो में मैंने मिर्ची खाई थी। तो कोक भी हो गया कोई नहीं। आज का वीडियो मेरा हो गया 14 मिनट और 19 सेकेंड और मेरे को मिर्ची नहीं खानी पड़ी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो जाके लाइक करो, सब्सक्राइब करो एंड लेट मी गो एंड वॉश माई हैंड्स, फिर मैं वापस आता हूँ। ओके गाइस, तो हमारा आज का चैलेंज ख़त्म हुआ और मुझे मिर्चियाँ नहीं खानी पड़ी। तो
बहुत बहुत शुक्रिया हम लोगों को इतना सारा प्यार देने के लिए। और ये वीडियो आज की पूरी हुई, मज़ा आया, थोड़े से मज़े ले लिए। तो अगली वीडियो हमारी जल्द ही आएगी। हम रेगुलर वीडियोस अपलोड करेंगे अब से, जैसे कि आप लोग हमें ढेर सारा प्यार दे रहे हैं। और नेक्स्ट वीडियो में कुछ स्पेशल होने वाला है, तो सब्सक्राइब करें चैनल ताकि आप नेक्स्ट वीडियो देख पाएँ। वीडियो अच्छी लगी तो अगर लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि जब आप फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करेंगे तभी तो वो जानेंगे कि कैसे खा सकते हैं अच्छी अच्छी चीज़ें। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए रेडी रहना और चैनल सब्सक्राइब करो। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं सून। बाय बाय।